गेंडा है। हाँ। एक बार मुड़ जाता पूरा देखो उधर मुड़ गया इधर मुड़ जाता तो वो आ अभी तो पनिये में होगा। घड़ियाल ठाड़ से दिखाओ। घड़ियाल है इधर कहाँ है? कुत्ता है। ठीक है ठीक है सांप घर नाग बाबा बस उसी में नाय देखल गई ना कछुआ घर कहाँ है? को है हो? देखो ये पत्थर के पास मुंडी निकला अरे भाई ये काला पीटा मछली घर आइए तरह तरह की मछलियाँ। चलो आगे 20 साल तक जिंदा रहेगा। 11 साल तक कम पाया
किधर आ रही है हाँ भाई तो यही अंदर में कैंटीन वैंटीन होगा मेरे ख्याल से। फॉरेस्ट ऑफिसर रहते हैं। गोरखपुर चिड़ियाघर, देखिए भीड़, अंदर से ज्यादा बाहर जानवर नजर आएंगे। क्या कट रहा है ये गोरखपुर चिड़ियाघर के बाहर का